हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक मजेदार कहानी लाई हूँ। अगर आपको मेरी ये चटपटी कहानी अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। कहानी का नाम है मोर। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं घर पर मोर का आना शुभ है या अशुभ। अपने घर में खुशियों के लिए हम कई प्रकार के धार्मिक कार्य करते हैं, उपाय करते हैं और घर की सुख शांति के लिए हम रोज भगवान की पूजा पाठ भी करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में देवी देवताओं की पूजा के साथ साथ इनके वाहन की भी पूजा करते हैं। देवी देवताओं का वाहन पशु है तो कई देवी देवताओं का वाहन पक्षी भी है। जैसे भगवान कार्तिकेय का वाहन मोर है, इसलिए हिंदू धर्म में पूजनीय है। तो चलिए जानते हैं कि मोर का घर पर आना शुभ है या अशुभ। दोस्तों, आपको बता दे कि घर पर मोर का आना बेहद ही शुभ और फलदायी माना जाता है। अगर आपके घर की छत पर मोर आए तो खुश हो जाए, ये बहुत ही शुभ संकेत है। दोस्तों, घर की छत पर मोर को नाचते हुए देखना बहुत ही मनोरम दृश्य होता है। आपको बता दे कि मोर का घर पर नाचना अत्यंत ही शुभ होता है और साथ ही इसे भाग्य की दृष्टि से भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। और घर पर मोर का बोलना परिवार में सुख का संकेत भी देता है। इसलिए आप जब भी आपके घर पर मोर आ जाए तो खुश हो जाए, ये बेहद ही सुखद संकेत होता है। इसके अलावा अगर सपने में मोर देखे तो ये भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये जीवन में आने वाली किसी खुशी की प्राप्ति का संकेत होता है। और अगर आपको मोर मोरनी का जोड़ा एक साथ दिखाई देता है तो शादीशुदा जातकों के लिए ये बेहद ही शुभ माना जाता है। इससे उनका वैवाहिक जीवन सुखमय व्यतीत होता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।